माफ करना, लेकिन ये निंजा टूल्स तुम नहीं ले सकते। मुझे ये चाहिए भी नहीं, बस वो चाहिए जो इनके अंदर है। एक बार मेरा काम पूरा हो जाए, फिर तुम इन्हें रख सकते हो। पहले तुमने किंकाकू और गिंकाकू के 9 टेल्स चक्र को जंग के मैदान में जम के इस्तेमाल किया, और अब उनका काम खत्म हो गया तो तुम उनके 9 टेल्स चक्र को उस विशाल चीज में सील करना चाहते हो। तो आखिरकार एलाइड फोर्सेस में कुछ समझदार लोग भी शामिल हैं।